Hello student, welcome to senior KG class. Today's our subject is English. Okay, in our previous video मैंने आपको चैप्टर नंबर 3 में से वर्ड डबल ई का यूज़ करके वर्ड सिखाया था और उसका एक्सरसाइज भी कराया था. ओके, इन आवर टुडेज क्लास मैं आपको चैप्टर नंबर 4 साउंड ऑफ CH, SH एंड TH मैं सिखाऊंगी. ओके, सो लेट्स स्टार्ट अवर क्लास. लुक एंड स्पीक लाउडली, यानी यहाँ पे पिक्चर्स दिए हुए हैं, आपको क्या करना है, देखना है और उससे स्पीक यानी बोलना है. ओके, फर्स्ट है चेयर. चेयर की स्पेलिंग CHAIR, चेयर. Once again, CHAIR, chair. Second है child, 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 child. Next, cherry, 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 cherry. Next, chain, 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 chain. Bench, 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 bench. Next, chocolate, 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 chocolate. Next है fish, FISH, fish. Once again, FISH, fish. Shoe, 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 shoe. Shawl, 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 shawl. Next है dish, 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 dish. Sheep, sheep की स्पेलिंग SHEEP, SHEEP, ship, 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 ship. Bush, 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 bush. Thumb, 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 thumb. Thin, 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 thin. Cloth, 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 cloth. Bath, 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 bath. Thread, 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 thread. Tree, THREE, tree, THREE, tree. Throne, THORN, throne, THORN, throne. ओके, सो आपको ये सारे है ना वर्ड रिपीट तो करना ही है, उसके साथ साथ अपने नोटबुक में लिखना है और उससे लर्न. ओके स्टूडेंट, ये आपका चैप्टर नंबर 4 का एक्सरसाइज है. यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है मैच द पिक्चर विद द वर्ड, यानी यहाँ पे कुछ पिक्चर्स दिए हुए हैं और बर्ड्स दिए हुए हैं. आपको क्या करना है, पिक्चर्स को बर्ड्स के साथ मैच करना है. ओके, सो लेट्स स्टार्ट. फर्स्ट है हमारा थंब. थंब की स्पेलिंग THUMB, थंब. वंस अगेन THUMB, थंब. तो थंब को हम क्या करेंगे, स्पेलिंग के साथ मैच करेंगे. ओके,
नेक्स्ट है फिश, FISH फिश, FISH फिश। फिश को क्या करेंगे, पिक्चर्स के साथ मैच करेंगे। उसके बाद है चैर, चैर की स्पेलिंग CHAIR चैर। वंस अगेन CHAIR चैर, चैर को पिक्चर के साथ मैच करेंगे। उसके बाद है बाथ, बाथ की स्पेलिंग BATH बाथ। वंस अगेन BATH बाथ, तो बाथ को पिक्चर के साथ मैच करेंगे। उसके बाद है बेंच, बेंच की स्पेलिंग BENCH बेंच, BENCH बेंच, बेंच को पिक्चर के साथ मैच करेंगे। ओके, उसके बाद है शिप, शिप की स्पेलिंग SHEEP शिप, SHEEP शिप, स्पेलिंग को पिक्चर के साथ मैच करेंगे। उसके बाद है राइट द वर्ड अंडर द पिक्चर, यानी यहाँ पे पिक्चर्स दिए हुए हैं, उसके नीचे ब्लैंक्स दिए हुए हैं। आपको क्या करना है, पिक्चर्स को आइडेंटिफाई करके उसके नीचे लिखना है। मैं एक एक का स्पेलिंग बोलती जाऊंगी और आपको लिखना है। फर्स्ट है बुश, बुश की स्पेलिंग BUSH बुश। वंस अगेन BUSH बुश। ओके, नेक्स्ट है थ्रेड, थ्रेड की स्पेलिंग THREAD थ्रेड। वंस अगेन THREAD थ्रेड। ओके, नेक्स्ट है चाइल्ड, CHILD चाइल्ड, CHILD चाइल्ड। नेक्स्ट है क्लोथ, CLOTH क्लोथ, CLOTH क्लोथ। नेक्स्ट है शिप, SHIP शिप, SHIP शिप। नेक्स्ट है थ्री, THREE THREE। नेक्स्ट है चेरी, CHERRY चेरी, CHERRY चेरी। उसके बाद है चेर, CHAIR चेरी, CHAIR चेरी। ओके, नीचे दिया है। नेक्स्ट है फिल इन द ब्लैंक्स विद द साउंड ऑफ CH, SH एंड TH। ओके, यानी इन ब्लैंक्स को आपको CH, SH और TH से भरना है। ओके, फर्स्ट में आएगा चेक, चेक की स्पेलिंग CHECK। वंस अगेन CHECK चेक। नेक्स्ट पुश, PUSH पुश। वंस अगेन PUSH पुश। ओके, उसके बाद है दिस, THIS दिस, THIS दिस। उसके बाद है दैट, THAT दैट, THAT दैट। नेक्स्ट है चेस्ट, CHEST चेस्ट, CHEST चेस्ट। उसके बाद है शट, SHUT शट, SHUT शट। उसके बाद है थ्रो, THROW थ्रो, THROW थ्रो। उसके बाद है चॉक, CHALK चॉक, CHALK चॉक। ओके स्टूडेंट, ये था आपका चैप्टर नंबर 4 साउंड ऑफ CH, SH एंड TH।
ओके, मैंने आपको वर्ड्स और उसका एक्सरसाइज दोनों करवा दिया है। आपको क्या करना है, अपने टेक्स्ट बुक और नोटबुक में दोनों ये होमवर्क कंप्लीट करना है। ओके, इट्स इनफ फॉर टुडे। वी विल मीट अवर नेक्स्ट क्लास with new topic. Okay, bye.